मैनू तेरी बेवफाई भी कबूल है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? सब ठीक है? तो आज वो दिन है जिस दिन गंदम की कटाई होनी थी। तो इस टाइम मैं खड़ा हूँ अपनी ज़मीनों पे। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को दिखाऊं कि गंदम की कटाई कैसे होती है। ये देखिए, ये देखिए व्यूअर्स, ये मशीन है गंदम काट रही है। ये देखें व्यूअर्स, ये इस टाइम गंदम काटते हुए आ रही है और ये बिल्कुल मेरे साथ से टर्न लेगी। ये देखिए, ये देखें व्यूअर्स, जैसे आप देख सकते हैं। ये देखें व्यूअर्स, इसके आगे कटर चल रहे हैं जो गंदम को अपनी तरफ खींचते हैं। ये देखें गाइस, अब ये गंदम निकल रही है। ये देखें, अब निकल रही है गंदम। ये देता भी है।